ये 5 बातें ध्यान से सुनो। नंबर 1, समझदार इंसान का दिमाग चलता है और ना समझ इंसान की जबान। नंबर 2, जो इंसान किसी की नजर में कभी बुरा नहीं होता, समझ लो वो बहुत चालाक है। नंबर 3, आपकी सबसे बड़ी दौलत आपका वक्त है, उसे जिसे भी दो सोच समझ कर दो। नंबर 4, जिंदगी में जरा संभल कर चलो, क्योंकि कई बार तारीफ के पुल के नीचे मतलब की नदी बहती है। नंबर 5, अगर आप हर वक्त किसी के लिए हाजिर रहोगे तो लोग आपको अहम नहीं फालतू समझने लगेंगे। अगर आप इन बातों से मुत्तफिक हो तो कमेंट में राइट लिखो, और अगर अभी तक फॉलो नहीं किया तो अभी फॉलो कर लो। यहाँ ऐसी ही सच्ची बातें मिलती हैं।